दोस्तों, इस लड़के को बहुत तेज गर्मी लग रही होती है। तभी वह देखता है कि एक लड़की बाथटब में खिलौने डाल रही होती। तब ये लड़का दौड़कर उस बाथटब में नहाने के लिए जाता है, लेकिन ये लड़की उसे नहाने से मना कर देती है। तब लड़का कहता है रुको और भागकर जाता है और टॉवेल लेकर आता, लेकिन लड़की इस नहाने नहीं देती है और कहती है इसमें मेरा बेटा नहाएगा। फिर ये दोनों मजे से बाथटब में नहाने लगते हैं। तभी लड़की कहती है तुम वहाँ जाकर नहा लो। तब ये लड़का इस लड़की के साथ कुछ ऐसा करता है जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। यदि अभी कोई भी मनोकामना हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। भगवान भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। अरे दोस्तों, ये लड़का तो छोटे से बाथटब में नहा रहा होता